अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं सब? ठीक ठाक और खैर खैरियत से होंगे। पहुंच आए हैं पासू के पहाड़ों में और यह है पासू के खूबसूरत और लंबे लंबे आसमानों को छूते हुए पहाड़। बहुत ही मज़े के हैं, बहुत ही खूबसूरत। दिल करता है बस देखी जाऊं, आबादी जाऊं, अगर पहाड़ है उनको देखी जाऊं। और बहुत ही मज़े का और खूबसूरत व्यू है। अभी इधर से आगे हम जाएंगे, ये पासू के पहाड़ शुरू हो गए हैं, ठीक है। और ये है पासू, माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही मज़े की जगह है, बहुत ही मज़े के। ये इधर आबादी जो है ज़्यादातर कच्ची आबादी है। और ये है पहाड़ों की चोटियाँ, बिल्कुल चेक करो, ये पहाड़ चेक करो, इसकी चोटियाँ देखो, लंबी लंबी नोकों वाले पहाड़ है। अल्लाह की कुदरत है कि सब पहाड़ों से पहाड़ की लोग, हर पहाड़ की खूबसूरती अलग अलग है और बहुत ही मज़े की। और बहुत ही, कहाँ बर्फ़ पड़ी हुई, कहाँ थोड़ी सी हरियाली है, कहाँ पे सब्ज़ा है, कहाँ पे खुश्की है। बहुत ही मज़े की जगह है। ये देखो, इस पहाड़ को देखो कैसे बना हुआ है, बिल्कुल कट कट, माशाल्लाह माशाल्लाह। अब इन पहाड़ों को देखो अलग, इनको देखो बिल्कुल अलग, वो पहाड़ देखो मट्टी का बिल्कुल अलग। माशाल्लाह, सुभान तेरी कुदरत। बहुत ही मज़ा और बहुत ही खूबसूरत जगह और बहुत ही मज़े की जगह है।
ये आप लोगों ने देखा पासू रोड, बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही प्यारा। उम्मीद है आप सबको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी और मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो। और अगली वीडियो में बनाऊंगा कौन सी जगह की मुझे भी नहीं पता, आगे कौन सी जगह इंशाल्लाह। और चाइना बॉर्डर तक कोशिश कर रहा हूँ जाने की, रहिए मेरे साथ और देखते रहिए वीडियो कंटिन्यू। अल्लाह हाफिज़।